चलिए हेलो दोस्तों, मेरा नाम गोविंद सिंह और आप देख रहे हैं चेष्टा एजुकेशन। आज हम आपको बायोलॉजी के हार्ट के बारे में हमने करा दिया था। आज ब्लड वेजल्स कराएंगे। ब्लड वेजल्स में भी हार्ट आता है, अभी हार्ट ख़त्म नहीं हुआ, इसी में ब्लड वेजल्स वगैरह सारा कुछ इसी में हो जाएगा। ठीक है, चलिए आज क्या हार्ट बताते हैं आपको। देखिए ब्लड वेजल्स डाल लीजिए। क्या ब्लड वेजल्स, ब्लड वेजल्स के साथ साथ में आपको कल की क्लास में एक चीज़ नोट करवाना भूल गया था। वो क्या था, जो हमारा हार्ट है, क्या हमारा हार्ट की लोकेशन तो आपको बता दी थी। लोकेशन में भी वो होता कहाँ पर है, वो हमारा हार्ट की जो कहाँ पर होता है, वो होता है कार्डियो नोच, यानी कि हृदय गुहा में होता है। कहाँ होता है? हृदय गुहा में होता है। ठीक है, ये बात क्लियर है, इसको नोट करके लिख लीजिएगा। ये पिछले उसमें रह गया था, ये पता नहीं कैसे छूट गया, कोई नहीं, हो जाता है। चलिए ब्लड वेजल्स, ब्लड वेजल्स में हम आपको सबसे पहले, ब्लड वेजल्स में तीन होते हैं। क्या? एक होता है आर्टरी, एक होती है वेन्स, एक होती है कैपिलरी। ठीक है, क्या? कैपिलरी, इसको बोलते हैं धमनी, और ये होती है शिराएं, और ये होती है केशिका। ठीक है, देखिए अब इसमें सबसे पहले हम आपको ब्लड वेजल्स में क्या आर्टरी पढ़ाते हैं। क्या? आर्टरी। चलिए आर्टरी का कार्य क्या होता है? इस आर्टरी का कार्य होता है कि O2 यानी कि शुद्ध ब्लड को, सबसे पहले ब्लड वेजल्स जो होती क्या हैं, देखिए ब्लड वेजल्स में ये तीन प्रकार की होती है, लेकिन ये ब्लड वेजल्स आप कहोगे सर ब्लड वेजल्स होती क्या हैं? ये ब्लड वेजल्स वो होती हैं, ब्लड वेजल्स वो पतली पतली वो नली होती हैं, वो पतली पतली डक्ट होती हैं, जो हमारे ब्लड को एक पार्ट से दूसरे पार्ट में ट्रांसपोर्ट करती हैं, या हमारे ब्लड को क्या लाती हैं और ले जाती हैं, एक पार्ट से दूसरे पार्ट में लाती हैं और ले जाती हैं। या फिर वो नली होती हैं, वो पतली पतली वो नली होती हैं जो अशुद्ध रक्त को लेकर आती हैं और शुद्ध रक्त को हमारे पार्टों को पर से लेकर जाती हैं। क्या? हमारे दूसरे पार्टों पर लेकर जाती हैं। जैसे कि हार्ट पे से जैसे आएगा तो ये क्या हमारी किडनी तक पहुंचाएगा शुद्ध रक्त को। ठीक है, यानी कि O2 युक्त जो रक्त होगा उसको पहुंचाती है। अब बात करते हैं हम आर्टरी की। ये आर्टरी आप सबसे पहले पढ़िए, आर्टरी यानी कि धमनी, मैंने बता दिया। इसका कार्य क्या होता है? O2 यानी कि इसमें O2 युक्त मात्रा का ब्लड ज़्यादा होता है। इसको क्या प्योर ब्लड भी कहते हैं। क्या? प्योर ब्लड। ठीक है, और क्या ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। ठीक है, इसका कार्य क्या होता है? ये ब्लड को हमारे अदर पार्टों तक लेकर जाती है। ये क्या धमनी का कार्य यही होता है। आर्टरी का कार्य क्या होता है? और इसका जो कलर की बात की जाए, जो इसका कलर होगा, इसका कलर रेड होता है, इसका कलर लाल होता है। अब बात की जाए कि अब एक बात बताइए, जो आर्टरी होती है हमारी, जो धमनी होती हैं, जो ब्लड को पहुंचाती हैं, किडनी के लिए अलग पहुंचा रही है, हमारी लंग्स के लिए अलग पहुंचा रही, लीवर के लिए अलग पहुंचा रही, तो क्या है, ये बहुत सारी धमनियां होती हैं। इनमें सबसे जो धमनी बड़ी धमनी होगी, यानी कि लार्जेस्ट आर्टरी जो होगी, वो कौन सी होगी? इसको बोलते हैं महाधमनी। क्या? महाधमनी। जो हमारी महाधमनी होती है, लार्जेस्ट धमनी होती है, वो कौन सी होती है? वो ओर्टा, ठीक है, या अयोर्टा होती है। ओर्टा आर्टरी होती है। क्या? ओर्टा आर्टरी, ओर्टा या अयोर्टा।
ठीक है, ये होती है। अब एक धमनी जो होती है वो इसके विपरीत भी कार्य करती है। क्वेश्चन में आए इसके जो विपरीत जो कार्य करती है, इसके अगेंस्ट जो कार्य करती है वो कौन सी करती है? इसके अगेंस्ट कार्य करती है, विपरीत कार्य करती है। यानी कि भाई विपरीत कार्य कैसे करेगी? इसमें जो बहता है इसमें क्या O2 ब्लड बहता है, क्या O2 ब्लड बहता है। अब जो इसके विपरीत जो कार्य करती है उस धमनी का नाम है पल्मोनरी आर्टरी। क्या? पल्मोनरी आर्टरी, यानी कि इसको हिंदी में बोलते हैं फुफ्फुसीय धमनी। ठीक है, जहाँ आपको पल्म शब्द सी दिखे तो समझ लेना कि लंग्स की बात हो रही है। ठीक है, क्या? लंग्स की। चलिए, ये फुफ्फुसीय धमनी, लंग्स को हिंदी में क्या फुफ्फुसीय बोलते हैं। ये जो कार्य होता है ये क्या करता है? इसमें CO2 ब्लड बहता है। क्या? CO2 ब्लड बहता है। देखिए मैं क्लियर कर देता हूँ आपको, ये हर्ट बना करके, ये आपका हर्ट बन के कंप्लीट हो गया। ठीक है, इस टाइप का होता है। ये राइट साइड होती है, ठीक है, इधर वाली, और ये लेफ्ट होती है। चलिए, जो ये है ये हमारा लेफ्ट ऑरिकल होता है, ये हमारा राइट ऑरिकल होता है। ठीक है, ये हमारा राइट वेंट्रिकल होता है और ये हमारा राइट ऑरिकल होता है। ये सॉरी लेफ्ट वेंट्रिकल होता है। क्या? लेफ्ट वेंट्रिकल होता है। ये बात आपकी क्लियर समझ में आ रही? जो हमारी जो अयोटा आर्टरी होती है, मैंने क्या बताया था, अयोटा सबसे बड़ी और सबसे स्ट्रॉन्ग यानी कि सबसे मजबूत और सबसे जो चैम्बर होता है वो कौन सा होता है? लेफ्ट वेंट्रिकल होता है। इसी में ही जो हमारी जो सबसे लार्जेस्ट आर्टरी होती है वो कौन सी होती है? वो अयोटा होती है। कौन सी आर्टरी होती है? अयोटा। ठीक है, अयोटा आर्टरी होती है। ठीक है, ओटा धमनी ये होती है। ये कहाँ पर होती है? ये हमारी लेफ्ट वेंट्रिकल में पाई जाती है। जो इसके अगेंस्ट जो कार्य करती है, इसके अगेंस्ट जो कार्य करेगी, क्या करेगी? वो क्या? पल्मोनरी। क्या? पल्मोनरी। जो हमारी पल्मोनरी आर्टरी होगी वो कहाँ पर होती है? वो हमारी यहाँ पर होती है। कहाँ पर? राइट वेंट्रिकल में होती है। ठीक है, ये बात आपकी क्लियर होगी। जो हमारी आर्टरी होंगी वो क्या? वेंट्रिकलों में मिलेंगी। क्या? वेंट्रिकलों में मिलेंगी, यानी नीलों पर मिलेंगी। जो यहाँ पर क्या हमारा CO2 रहता है, इधर साइड, इधर O2। यहाँ से ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन देखा जाए तो क्या क्या क्वेश्चन बनेंगे इसमें से, देखिए ये बना लीजिए, फिर इससे सारा कुछ समझ में आ जाएगा। देखिए ब्लड वेजल्स क्या होती हैं? वो पतली पतली नली होती हैं जो हमारे ब्लड को एक पार्ट से दूसरे पार्ट पर लाती हैं और ले जाती हैं। ठीक है, ये ब्लड वेजल्स। अब आर्टरी की बात की जाए, यानी धमनियाँ क्या है? धमनियों का कार्य क्या होता है? धमनियों का कार्य होता है हमारा शुद्ध ब्लड को, इन धमनियों में क्या बहता है? शुद्ध ब्लड बहता है। हमारी आर्टरियों में शुद्ध ब्लड बहता है। ठीक है, शुद्ध ब्लड को क्या होता है कि ये एक पार्ट से दूसरे पार्ट में ले जाती हैं, यानी कि हार्ट से हमारे पार्टों तक शुद्ध ब्लड जाता है। इसका कलर कैसा होता है? इसका कलर रेड होता है, इसका कलर लाल होता है, इसका रंग लाल होता है। लार्जेस्ट आर्टरी क्या होती है? अयोटा होती है। क्या? अयोटा आर्टरी होती है। और ये कहाँ पर होती है? ये हमारी जो आर्टरी होती है ये हमारी लेफ्ट वेंट्रिकल में होती है। यहाँ से ये क्लियर हो रहा होगा, जब लेफ्ट वेंट्रिकल में चीज़ है तो उसमें क्या शुद्ध रक्त बह रहा है, यानी O2 ऑक्सीजनेटेड रक्त बहता है। ठीक है, अगर जो आपके इसके जो विपरीत है, इसका जो एक्सेप्शन है, इसका जो एक्सेप्शन क्या है? पल्मोनरी आर्टरी होती है, यानी फुफ्फुसीय धमनी होती है। ये कहाँ पर होती है? ये हमारी राइट वेंट्रिकल में होती है। इससे बेस्ट क्वेश्चन यही पूछा जाएगा आपको। ठीक है, आपको पूछा जाएगा कि पल्मोनरी आर्टरी कहाँ पर होती है? पल्मोनरी जो आर्टरी होती है वो हमारी कहाँ पर होती है? राइट वेंट्रिकल, यानी कि दाएं नीले में होती है। ठीक है, और आपको ओटा धमनी के बारे में पूछा कहाँ पर होती है, तो वो हमारी बाएं निलय में होती है। ठीक है, चलिए ये बात क्लियर होगी। अब हम इसी में बात करते हैं किसके बारे में? अब हम वेंस के बारे में बात करते हैं। चलिए वेंस भी देख लीजिए, वेंस क्या है, इसको बनाए रहने देते हैं। चलिए वेंस में पढ़ते हैं। वेंस का क्या है?
वेंस का कार्य क्या है, वेंस में होता क्या है, वेंस में CO2 या इम्प्योर या डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बहता है। इसमें क्या होता है, जो वेंस होती है हमारी शिराएं होती हैं, उनमें क्या होता है कि अशुद्ध रक्त बहता है। क्या होता है, अशुद्ध रक्त बहता है। ठीक है, चलिए और क्या होता है, इनका कलर जो होता है वो कलर कैसा होता है, इनका जो कलर होगा वो ग्रीन होता है। क्या होता है, ग्रीन होता है, हरा रंग होता है। ठीक है, और क्या, इनमें सबसे लार्जेस्ट आपको पूछा जाए, लार्जेस्ट जो आर्टरी होगी, सबसे बड़ी मतलब वेंस, लार्जेस्ट वेन के बारे में पूछा जाए, यानी कि महाशिरा के बारे में पूछा जाए, तो आपकी जो महाशिरा होती है वो कौन सी होती है, वेना कावा होती है। कौन सी होती है, वेना कावा होती है। समझ में आ रही बात आपके। चलिए, वेना कावा भी दो होती हैं, दो प्रकार की होती हैं। इन वेना कावा, हिंदी में इनको वेना कावा ही बोलेंगे। क्या, वेना कावा। ठीक है, जो ये दो होती हैं वेना कावा, कौन कौन सी होती हैं, एक होती है हमारी इन्फेरियर, ठीक है, एक होती है सुपेरियर, सुपीरियर। ठीक है, क्या, सुपीरियर। ये सुपेरियर जो होती है, सुपेरियर वेना कावा, ये वेना कावा। चलिए, इसको बोलते हैं अबवाही वेना कावा। ठीक है, और जो ये होती है अपवाही वेना कावा। क्या, अपवाही वेना कावा। चलिए, ये इनमें सबसे जो बड़ी होती है, अगर जो आपको इनमें से वेना कावा अलग अलग नाम दिया गया हो तो इनमें जो सबसे बड़ी होगी वो कौन सी होगी, हमारी इन्फेरियर होती है। कौन सी होती है, इन्फेरियर होती है। ये बात आपकी समझ में आ गई या नहीं आई। देखिए, लार्जेस्ट जो वेन जो होती है हमारी वेना कावा होती है, लेकिन वेना कावा में कौन सी होती है, इन्फेरियर वेना कावा होती है, यानी अबवाही वेना कावा होती है। इसमें भी क्या एक्सेप्शन है, इसमें इसके जो अगेंस्ट जो होती है, इसके जो अगेंस्ट जो बहेगी वो कौन सी होती है, इसके अगेंस्ट में भी क्या, इसके विपरीत जो कार्य करती है वो कौन सी होती है, अगेंस्ट, इसके अगेंस्ट में जो कार्य करेगी वो कौन सी वेन होती है, वो होती है हमारी पल्मोनरी। क्या, पल्मोनरी वेन होती है, यानी कि फुफ्फुसीय, फुफ्फुसीय शिरा होती है। क्या, फुफ्फुसीय शिरा। ये क्या होती है, इसमें जैसे ही आर्टरी में भी उसके विरुद्ध कार्य करती थी, अगेंस्ट कार्य करती थी, तो वेंस में भी रही होगी। मतलब आर्टरी और वेंस कई प्रकार की होती हैं, तो वह क्या अलग अलग कार्य करेंगी या नहीं करेंगी। ठीक है, ये बात आपकी समझ में आई होंगी अच्छे से। और एक बार और देख लीजिए, क्या मैं रिपीट कर देता हूँ इसको, ये होती कहाँ है, इस हार्ट में बना करके मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, हार्ट में ही हम आपको जैसे वो समझाया था, ये समझ लीजिए ये होती कहाँ पर हैं। देखिए, ये मैंने क्या बताया, जो नीचे जो निलय होगा यहाँ से हार्ट को, ये जो सेप्टम मसल्स थी ये इसको दो पार्टों में बांट दी। नीचे क्या होती है, हमारी आर्टरी होती है। क्या होती है, आर्टरी। जो ऊपर होंगी, ऊपर क्या होंगी, हमारी वेंस होंगी। ठीक है, ये बात समझ में आ रही है आपके। जो वेंस होंगी, जो एक बात बताइए, जो CO2 बहता, क्या वेंस में क्या CO2 मात्रा ज़्यादा होती है, क्या होती है, CO2 की होती है। ये सिंबल ऊपर बना है, जो CO2 की मात्रा हो रही है, तो CO2 कहाँ पर है, यहाँ पर। तो यहाँ पर जो वेन होगी वो कौन सी होगी, वेना कावा। जो वेना कावा शिरा होगी कहाँ पर होती है, यहाँ पर होती है। ठीक है, वेना कावा। अब आपको पल्मोनरी आर्टरी के बारे में पूछा जाए तो ये कहाँ पर होती है, पल्मोनरी वेन, आर्टरी नहीं सॉरी वेन था। ठीक है, वेन पढ़ा रहे, तो यानी फुफ्फुस से जो वेन होती है वो कहाँ पर, यहाँ पर ये कार्य, इसमें ही इसके विपरीत जो कार्य करती है यही करती है। इसमें क्या CO2 बहता है, यहाँ पर क्या, ये CO2 नहीं है, ये O2 है। यहाँ पर क्या बहता है, O2 बहता है। ठीक है, ये बात आप क्लियर आ रही। ये कहाँ पर होती है। अब यहाँ से क्वेश्चन जो पॉइंट ऑफ व्यू, एग्जाम से पॉइंट ऑफ व्यू देखा जाए तो क्या है
कि ब्लड वेजल्स में क्या वेंस क्या होता है, वेंस का कार्य क्या होता है, उसमें CO2 यानी अशुद्ध रक्त या डीऑक्सीजनरेटेड यानी अशुद्ध रक्त बहता है। ठीक है, चलिए और क्या कार्य होता है, इसका कलर कैसा होता है, इसका कलर ग्रीन हरा होता है। इसकी जो लार्जेस्ट वेन है वो कौन सी है, महाशिरा कौन सी है, इसकी महाशिरा वेना कावा है। वेना कावा में कौन सी है, इन्फेरियर वेना कावा होती है, कौन सी होती है, इन्फेरियर वेना कावा है। ठीक है, और चलिए और क्या पूछ रहा है कि इसके जो अगेंस्ट, इसके जो विरुद्ध जो कार्य करती है वो कौन सी होती है, इसके जो अगेंस्ट, इसके जो विरुद्ध जो कार्य कर रही है वो हमारी क्या, पल्मोनरी वेन है, वो पल्मोनरी वेन है। ठीक है, क्या है, पल्मोनरी यानी फुफ्फुसीय सिरा होती है। अब बात आती है कि आपको क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि हमारी जो वेना कावा होती है वो कहाँ पर होती है, या फिर ये पूछा जाए क्वेश्चन में कि वेना कावा में कौन सा ब्लड बहता है, तो कौन सा बहता है, CO2 अशुद्ध रक्त बहता है। जो इसका एक्सेप्शन है यानी कि वह वेना कावा वह कौन सी वेन है जिसमें शुद्ध ब्लड बहता है, तो वह कौन सी है, पल्मोनरी वेन है। क्या है, पल्मोनरी वेन है। यहाँ पर देखिए पल्मोनरी वेन है। ठीक है, क्या है, पल्मोनरी वेन है। और ये कहाँ पर होती है, ये हमारे लेफ्ट ऑरिकल में होती है, और वेना कावा कहाँ पर होती है, ये राइट ऑरिकल में होती है। अगर जो ऑरिकल में होती है हमारी वेन्स पाई जाती हैं, और वेंट्रिकल में क्या, आर्टरी पाई जाती हैं। ये बात क्लियर हो गई आपकी। चलिए अब कैपिलरी के बारे में पढ़ते हैं, यानी केशिका क्या होती है, केशिका में भी समझ लीजिए थोड़ा सा, ये बात आपको क्लियर हो गई होंगी। अब हम बात करते हैं कैपिलरी यानी कि केशिका की। तो केशिका में क्या होता है कि केशिका का इसका कार्य क्या होता है, इसका कार्य होता है आर्टरी, क्या, आर्टरी और वेन्स को जोड़ना होता है, आर्टरी और वेन्स को जोड़ना होता है इसका कार्य। यानी कि आपको पता है कि आर्टरी में O2 ब्लड बहता है और वेन्स में कौन सा बहता है, CO2 बहता है। जब ये दोनों को जोड़ेगी, जब ये दोनों आके यहाँ पे मिलेंगे तो क्या होगा, ये मिक्स्ड ब्लड बन जाएगा। क्या हो जाएगा, मिक्स्ड ब्लड हो जाता है। ये बात क्लियर आ गई समझ में। ठीक है, यहाँ से ये आपका बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, साफ साफ हो गया होगा, ये मुझे उम्मीद है। ठीक है, चलिए अब यहाँ से एक चीज़, ये तो हो गया ब्लड वेजल्स के बारे में। अभी जो रह गया है हम आपको पूरी तरीके से कराएंगे जब एक बड़ा सा फिगर बना दिया जाएगा तब। ठीक है, चलिए अब यहाँ से साउंड और देख लेते हैं इसी में कि हार्ट साउंड जो होता है वो बनता है, इसकी प्रक्रिया होती कैसे है। हार्ट साउंड की प्रक्रिया तो हम बाद में बताएंगे, पहले हार्ट साउंड देख लिए होता क्या है। हेडिंग डाल लेते हैं हम, हार्ट साउंड। क्या, हार्ट साउंड यानी कि हृदय ध्वनि। ठीक है, चलिए हृदय ध्वनि ये होता क्या है कि पहले एक हम यहाँ पर एक हार्ट बना लेते हैं। ठीक है, ये हार्ट बन गया। यहाँ पर हार्ट में ये समझने योग्य जो बात होगी आपकी क्या होगी, यहाँ पर जो हार्ट ध्वनि जो होती है हमारी लब डब की होती है। क्या, लब डब। ठीक है, ये ध्वनि बनती है लब डब की हार्ट में। ये कब बनती, कैसे बनती है, इसके पहले सबको, ये हमारा लेफ्ट ऑरिकल होता है, ये हमारा राइट ऑरिकल होता है, और ये हमारा राइट वेंट्रिकल होता है, और ये हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल होता है। ये बात आपकी समझ में आ गई। चलिए यहाँ पर 2 और यहाँ पर 3 वाल्व होते हैं हृदय के। जो साउंड के लिए क्या होता है कि सेप्टम पर, क्या, हार्ट की सेप्टम पर, यानी कि सेप्टम क्या, ये मसल्स के ऊपर, यानी कि राइट ऑरिकल और राइट वेंट्रिकल के बीचों बीच पर सेप्टम पर 3 वाल्व होते हैं। इन तीनों वाल्व को क्या बोला जाता है, इनको बोला जाता है ट्राइकस्पिड वाल्व। क्या होता है, ट्राइकस्पिड यानी कि त्रिक कपाट, वाल्व को हिंदी में कपाट बोलते हैं। ठीक है, और जो ये इधर साइड होता है, दूसरा पॉइंट डालेगी लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीचों बीच सेप्टम के ऊपर, यानी कि सेप्टम के ऊपर जो वाल्व होते हैं उनको क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं बाइकस्पिड वाल्व।
हिंदी में इनको बोलेंगे द्विक पर्दी कपाट। क्या बोलेंगे? द्विक पर्दी कपाट। चलिए ये बात आपकी समझ में आ गई होगी। और क्या होता है इसमें एक यहाँ पर वाल्व कितने होते हैं? ये आधा वाल्व और होता है इस टाइप से। इसको बोला जाता है क्या? सेमी लूनार वाल्व। क्या होता है? सेमी लूनार वाल्व, यानी कि अर्ध चंद्र कपाट बोलते हैं हिंदी में। ये कहाँ पर होता है? ये यहाँ होता है। ठीक है, अब यहाँ से आपको ये चीज़ तो समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पर ये और होता है CO2, ये भी CO2, और इधर क्या होता है? O2, इधर भी O2। ये कार्य कैसे करते हैं? ये आप कपाट तो आप समझ ही गए होंगे कि कपाट बन कैसे गए। ठीक है, ये कार्य कैसे करते? देखिए पहला पॉइंट क्या है? पहला पॉइंट हर्ट साउंड में आप डालो तो क्या डालना है कि राइट ऑरिकल और राइट वेंट्रिकल के बीच में सेप्टम के ऊपर ट्राइकोस्पिड वाल्व होता है। आपको पूछा जाए ट्राइकोस्पिड वाल्व कहाँ होता है, तो वो होता है राइट ऑरिकल और राइट वेंट्रिकल के बीच में, यानी कि सेप्टम के ऊपर होता है। ठीक है, अब आपको सेमी लूनार वाल्व के बारे में पूछा जाए, अर्धचंद्र कहाँ होता है? ये अर्धचंद्र कपाट जो होता है ये कहाँ पर होता है? ये राइट वेंट्रिकल के बीच में होता है। अब आगे पूछा जाए आपको बाइकोस्पिड वाल्व यानी द्विक पर्दी कपाट कहाँ होता है? ये लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में, यानी कि जो उसको डिवाइड करती है सेप्टम मसल्स के ऊपर होता है। कहाँ होता है? सेप्टम मसल्स के ऊपर होते हैं। अब यहाँ से ये बात तो क्लियर हो गई। ये पॉइंट कितने हो गए? एक पॉइंट ये होगा, एक ये होगा, एक 3 पॉइंट ये हो गए आपके। चलिए अब बात की जाती है चौथे पॉइंट जो यहाँ से होता है कि ट्राइकोस्पिड वाल्व में कौन सा ब्लड बहता है, तो कौन सा बहता है? CO2 बहता है। ये बात क्लियर। और बाइकोस्पिड वाल्व यानी द्विक कपाट में वाल्व में कौन सा ब्लड रहता है? उसमें होता है O2, यानी कि शुद्ध रक्त होता है। अब यहाँ से एक बात बताइए, कोई टंकी होती है तो वो कहाँ से भरी जाती है? वो ऊपर से भरी जाती है। वो टंकी जो होती है वो कहाँ से भरी जाती है? ऊपर से वो टंकी भरी जाएगी। कहाँ से भरी जाएगी? ऊपर से। जब वो टंकी ऊपर से भरी जाती है तो ये भी तो यहाँ से भरी जाएगी इस टाइप से भाई, ऊपर से। तो यहाँ पर होता क्या? जैसे ऊपर से भरेगी, इसमें सबसे पहले जो अशुद्ध ब्लड आएगा तो वो सबसे पहले क्या? राइट ऑरिकल को भरता है। क्या? राइट ऑरिकल भरा जाएगा। जब ये राइट ऑरिकल पूरा भर जाता है तो CO2 की मात्रा अधिक होती है, तो CO2 गैस के कारण ये क्या? ये जो कपाट, ये हमारे जो सेप्टम के ऊपर जो कपाट यानी कि वाल्व बने होते हैं वो छोटे छोटे वो होते हैं, तो ये उससे खुल जाते हैं। फिर जब ये भरने के बाद ये ब्लड भरने स्टार्ट हो जाता है। ऐसे ही प्रक्रिया इसमें होती है। जब ऑक्सीजन युक्त जो ब्लड ये भर जाएगा लेफ्ट ऑरिकल तो क्या? ये खुल जाएगा। ये खुलने के बाद बाइकोस्पिड वाल्व खुलने के बाद ये लेफ्ट वेंट्रिकल भरा जाता है। अब चलिए एक चीज़ और होती है, किसी बुक में यहाँ पर एक वाल्व और होता है। वो कौन सा होता है? वो अयोटा वाल्व होता है। यहाँ पर क्या मैंने बताया था? अयोटा आर्टरी होती है, तो वो ही अयोटा क्या वाल्व होता है, जो वो अयोटा वाल्व होता है। यहाँ पर वैसे पूछा नहीं जाता, जो क्वेश्चन बनेंगे इन 3 से ही बनते हैं। ठीक है, अयोटा वाल्व होता है। तो ये कार्य कैसे करते हैं ये बात मैंने आपको क्या बताया? जब ये भर जाएगा लेफ्ट ऑरिकल तो ये वाल्व खुलना स्टार्ट हो जाता है, तो ये भरा जाता है। सबसे पहले यहाँ से क्वेश्चन आपको ये बनेगा कि आप ये बताइए कि ब्लड में सबसे पहले कौन सा पार्ट, हार्ट का कौन सा पार्ट भरता है? तो सबसे पहले क्या है भरेगा? तो कौन सा भरेगा? ऑरिकल पार्ट जो होता है वो भरा जाता है। यानी कि ऑक्सीजन शुद्ध रक्त से भी ऑरिकल भरा जाएगा और अशुद्ध से भी। अगर आपको अशुद्ध के बारे में पूछा जाए तो अशुद्ध के बारे में कौन सा होता है? राइट ऑरिकल होता है। और लेफ्ट के बारे में पूछा जाए, नहीं शुद्ध के बारे में, तो लेफ्ट ऑरिकल होता है। अब बात आती है क्या ये आवाज़ होती कैसे, कब होती है? तो ये इस आवाज़ के लिए आपको ये चीज़ करना होगा कि क्लोजिंग ऑफ ट्राइकोस्पिड, जब ये बंद होता है यानी कि ये ब्लड भर गया, इससे ब्लड आया इसमें, जब ये ब्लड भर जाएगा तो कहीं ना कहीं तो ये बंद होंगे या नहीं होगा? ये बताइए। जब ये बंद होता है यानी कि क्लोजिंग ऑफ ट्राइकस्पिड वाल्व, जब ये बंद होता है तो जब कौन सी ध्वनि आती है?
तब लब ध्वनि आती है। कौन सी? लब आती है। बात क्लियर? और अगर क्लोजिंग ऑफ क्या बाइकस्पिड वल्व प्लस सेमीलूनार वल्व ये एक साथ बंद होते हैं, ये वाला इसमें भी क्या CO2 बहता है, ये वाला वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व एक साथ बंद होते हैं। क्यों होते हैं? कि इसमें से जो ब्लड जो पंपिंग करेगा, ये ब्लड जो आता है पंप करता है, तो ये वाल्व जो होता है ये ब्लड इधर पहुंचाता शुद्धि करने के लिए हार्ट में, ठीक है। ये जैसे ही इधर आता है तो क्या ये प्रेशर से ये ब्लड बाहर नहीं जाए यहाँ से, तो ये बंद होता है। जब ये दोनों एक साथ बंद होते हैं तो कौन सी ध्वनि होती है? तब डब की ध्वनि सुनाई देती है। क्या? डब। तभी तो हर्ट करता है, लब डब जब करता है तो इसी कारण से करता है। क्या ध्वनि निकल के आती है? लब डब की ध्वनि आती है। ये कब आती है? अगर कोई नॉर्मल इंसान होगा तो, नॉर्मल होगा तो। अब जब यानी कि स्वस्थ मनुष्य होगा, जिसके हार्ट से कोई छेड़खानी ना हुई है, जिसके हार्ट में कोई इन्फेक्शन ना हो, जिसके हार्ट में कोई प्रॉब्लम ना हो, अगर जो हार्ट में कोई दिक्कत होती है या वॉल्व कोई ख़राब हो जाता है या फिर कोई रुंध जाता है, कोई कमी ब्लड में कोई कमी होने के बाद वो रुंध जाता है, एक इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसकी ध्वनि कैसी हो जाती है? यानी अस्वस्थ मनुष्य की जो ध्वनि होगी वो कैसी होने लगती है? वो होने लगती है मर की। क्या? मर की ध्वनि सुनाई देने लगती है। अब यहाँ से एक चीज़ तो क्लियर हो गई आपको कि क्या यहाँ पर जो हमारे ब्लड को यानी कि हार्ट के ब्लड को जो दिशा देता है वो क्या देता है? जो हमारे ब्लड को डायरेक्शन देता है, डायरेक्शन यानी कि जो दिशा देता है, ब्लड को दिशा देता है, यानी कि हार्ट के ब्लड को जो दिशा देता है वो कौन देता है? वो ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व देते हैं। क्या? ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व दिशा देते हैं हमारे हार्ट को। जो दिशा देते हैं कैसे देते हैं? देखिए एक बात बताइए, ऊपर से ये आया, सबसे पहले ये भरा, जब ये भर जाएगा तो तभी तो ब्लड ये वाल्व खुलेंगे, तब ये भरा जाएगा। तो इसको दिशा मिल गई? नहीं मिली। जब ऐसे ही इसमें ऑक्सीजन बाइकस्पिड में पहले लेफ्ट ऑरिकल भरा जाएगा तभी तो इसको दिशा मिलेगी। ये बात क्लियर? यहाँ से पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन आपको साउंड के बारे में पूछा जाए तो क्या होता है इसमें कि मैंने अभी आपको बताया था कि पहला पॉइंट ट्राइकस्पिड जो वाल्व होता है वो कहाँ पर मिलता है? त्रिक पर्दीय कपाट कहाँ होता है? राइट ऑरिकल और राइट वेंट्रिकल के बीच में सेप्टम के ऊपर होता है, यानी सेप्टम मसाज के ऊपर होता है। बाइकस्पिड कहाँ पर होता है? ये लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल के सेप्टम के ऊपर होता है, ठीक है। ट्राइकस्पिड वाल्व त्रिक पर्दीय, इसका मतलब ये है कि उसमें 3 वाल्व होते हैं। बाइकस्पिड यानी द्विक पर्दीय में 2 वाल्व होते हैं। अब आता है सेमी लूनार वाल्व। कहाँ होता है? ये सेमी लूनार वाल्व होता है जो हमारा पाया जाता है राइट वेंट्रिकल के बीच में पाया जाता है, ठीक है। ये बात हो गई। अब जो इसकी लब डब की सुनाई देती है कब होती है? अगर आपको पूछा जाए कि लब की ध्वनि कब सुनाई देगी, जब ट्राइकस्पिड वाल्व जब बंद होगा तब हमें क्या सुनाई देगी? लब ध्वनि सुनाई देगी। और जब बाइकस्पिड वाल्व और सेमिलुनार वाल्व दोनों बंद होते हैं तो डब साउंड की सुनाई देगी। क्या? डब सुनाई देगा। इसमें क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि डब सुनाई कब देता है, डब ध्वनि कब सुनाई देती है, उसके क्या बंद होते हैं? तो डब ध्वनि में आप बाइकस्पिड यानी द्विक पर्दीय कपाट को ही बंद पर नहीं होती है। उसमें क्या होता है? द्विक पर्दीय कपाट और सेमिलूनार कपाट दोनों ये बंद होते हैं, यानी अर्धचंद्र कपाट यानी कि सेमिलूनार वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व दोनों एक साथ बंद होते हैं, तब डब ध्वनि सुनाई देती है। अगर जो किसी के वाल्व या बॉल में कोई कमी हो जाती है तो हमारा क्या कैसी ध्वनि सुनाई देती है? मर की ध्वनि सुनाई देने लगती है। ये आपके को क्लियर हो। और हाँ, हमारे ब्लड को हार्ट में, हमारे हार्ट के ब्लड को जो डायरेक्शन देता है वो क्या देता है? वो ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व देता है। कैसे देता है? कि राइट ऑरिकल जब भर जाता है तो तब उसमें ये वाल्व खुलते हैं, तो जब हमारा राइट वेंट्रिकल में प्रवेश होता है, ठीक है। ये बात आपको क्लियर आ गई।
चलिए आगे जो हम नेक्स्ट पढ़ाएंगे आपको, तो नेक्स्ट में हम पढ़ाएंगे सर्कुलेटरी सिस्टम में जो रह गया, यानी कि ब्लड सर्कुलेशन कैसे करता है, ठीक है, ब्लड साइकिलेशन, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ाई जाएंगी। सर्कुलेशन साइकिल पढ़ाया जाएगा, ठीक है, ये अगले नेक्स्ट पार्ट में पढ़ाया जाएगा आपको कि कैसे प्रक्रिया होती है, कैसे ब्लड कैसे ब्लड के अंदर आएगा, कौन सी वेन्स ब्लड को लेके आती है, फिर क्या होता है, कौन सी आर्टरी ब्लड को पहुंचाती है, कैसे ये सारी प्रक्रिया कैसे हमारी बॉडी तक पहुंचाएगा, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अगर आपने इससे पहले वीडियो नहीं देखी उन वीडियो को देख लीजिएगा। अगर जो हमको समझ में आ रहा है तो हमको बताइए, कमेंट करिए, हमारी वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे। चलिए आपके लिए इस वीडियो में इतना ही, आगे नेक्स्ट वीडियो कल लाएंगे। ओके बाय, थैंक यू।